फैक्ट नंबर 1, ऐसा कौन सा जीव है जिसकी 5 आंखें होती हैं? मधुमक्खी। फैक्ट नंबर 2, कौन सा जानवर लोहे की कील को भी हजम कर सकता है? मगरमच्छ। फैक्ट नंबर 3, चंद्रमा की रोशनी को पृथ्वी तक पहुंचने के लिए कितना समय लगता है? 1.3 सेकंड। फैक्ट नंबर 4, झींगा ऐसा जीव है जिसका दिल उसके सर में होता है। फैक्ट नंबर 5, चांद का वजन लगभग कितना है? 81 अरब टन। फैक्ट नंबर 6, ऐसा कौन सा देश है जहां एक भी ट्रैफिक सिग्नल नहीं है? भूटान।